Hello learners, welcome to our YouTube channel. If you are a management or accounting student, then this video will be very helpful for you. In this video, we will talk about another topic of financial accounting, that is the capital and revenue transaction. Let's start our video. First of all, we will see that the transactions are of two types. Capital transactions and then revenue transactions. Okay, then further we can bifurcate these transactions into two parts, that is receipts and expenses. Same in case of revenue transaction, that is revenue receipts and revenue expenses. This is the overview of the various transactions. That is capital receipts, capital expenditures, revenue receipts and revenue expenditure. We will talk about these four types of transaction one by one. Okay, now moving ahead. First of all, we will talk about the capital expenditure. So what is capital expenditure? So basically the capital expenditure are those expenses or those expenditure, the benefit of which is enjoyed over a period of time. Basically क्या इसका क्या मतलब है कि कुछ expenses जो हम कर रहे हैं उनका benefit हमें क्या है over a period of time मिल रहा है. जैसे कि इसका example हम ले सकते हैं, हमने कोई machinery purchase करी, तो machinery purchase करने के बाद हमने उस machinery को कई साल तक use करा होगा, let's say for 5 years. तो that machine, that expenditure incurred for buying this machine is enjoyed over a period of 5 years. That is why the expenditure incurred to buy the machinery is termed as capital expenditure. Okay, the next thing is the capital expenditure involves investments in long term asset. So basically long term asset mein jab hum investments karte hai usko jab investment karne ke liye jo expense karte hai usko hum kya bolenge, kuch nahi, hum usko bolenge capital expenditure. And that will provide the lasting benefit. So lasting benefit means वो जिस साल इनकर हुआ उसी साल उसका benefit नहीं मिल जाएगा. The benefit will be enjoyed by the company or the business entity over a period of time. Okay. Now we will talk about various expenses which are treated as capital expenses. The first is any expense which result in acquisition of fixed asset. फिक्स्ड एसेट खरीदने के लिए जो भी हमने एक्सपेंस करा है वो हमारा क्या बन जाएगा, हमारा कैपिटल एक्सपेंडिचर बन जाएगा. द नेक्स्ट थिंग इज एनी एक्सपेंस इन कनेक्शन विद द एक्विजिशन. अब एक्विजिशन ऑफ एसेट करते हैं हम, तो देयर आर वेरियस टाइप्स ऑफ एक्सपेंसेस. जैसे कि हम बात कर लेते हैं इंस्टॉलेशन, ठीक है, इंस्टॉलेशन एक्सपेंसेस हो गए, तो इंस्टॉलेशन एक्सपेंसेस भी क्या हो जाएगा, वो भी हमारा क्या बन जाएगा, कैपिटल एक्सपेंडिचर का पार्ट बन जाएगा. The next thing is any expense in connection with the extension or improvement of any asset. तो इधर इस वर्ड को ध्यान रखना है, extension और improvement. कुछ ना कुछ asset में अगर हम expense कर रहे हैं और उस expense की वजह से उस asset में कुछ extension या कुछ improvement हो रही है, तो इसका example हम ऐसे लिख सकते हैं कि हमारे पास कोई printing machine है, ठीक है, printing machine को हमने printer प्लस स्कैनर बना दिया. तो बेसिकली क्या है, पहले वो खाली प्रिंट करती थी, अब वो स्कैन भी कर सकती है, तो इससे क्या हुआ, उसको एक्सटेंशन हो गया उस मशीन का, ठीक है ना. तो जो स्कैनर लगाने के लिए उस मशीन में हमारा एक्सपेंडिचर आएगा, वो भी हमारा क्या बन जाएगा, कैपिटल एक्सपेंडिचर. ओके, नाउ मूविंग अहेड, द नेक्स्ट एक्सपेंसेस, एक्सपेंस व्हिच इंक्रीजेस द अर्निंग कैपेसिटी ऑफ द बिजनेस. कोई भी एक्सपेंस जो हम कर रहे हैं अगर उससे हमारे बिजनेस की अर्निंग कैपेसिटी इंक्रीज हो रही है, दैट एक्सपेंस विल बी टर्म्ड एज कैपिटल एक्सपेंडिचर. द नेक्स्ट थिंग इज एक्सपेंडिचर इनकर्ड टू अक्वायर द राइट टू कैरी ऑन बिजनेस. अब ये अक्वायर द राइट टू कैरी ऑन बिजनेस में बेसिकली क्या आ जाएगा, जैसे हमारे प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस होते हैं जो हम बिजनेस स्टार्ट करने से पहले करते हैं, उनको हम बोलेंगे हमारे कैपिटल एक्सपेंडिचर. लाइकवाइज समझो हमें पेटेंट चाहिए होता है हमारे बिजनेस को शुरू करने के लिए, तो वो पेटेंट को कॉस्ट ऑफ पेटेंट भी क्या हो जाएगा, वो भी हमारा कैपिटल एक्सपेंडिचर बन जाएगा. एंड द लास्ट थिंग इज द लीगल एक्सपेंसेस इनकर्ड टू डिफेंड सूट्स फॉर प्रोटेक्टिंग दीज एसेट. कौन से एसेट, फिक्स एसेट, बेसिकली
फिक्स्ड एसेट्स की बात हो रही है यहाँ पर। तो डिफरेंट सूट्स बेसिकली लीगल एक्सपेंसेस अगर हम कर रहे हैं, कोर्ट में केस चल रहा है हमारे एसेट पर, जैसे कि हम बात कर लेते हैं लैंड पर, कोई डिस्प्यूटेड लैंड है वो कंपनी के नाम है और उससे रिलेटेड जो है केस चल रहा है कोर्ट में, तो वो जो लैंड या जो लीगल एक्सपेंसेस हम उस केस को, उस लैंड को प्रोटेक्ट करने के लिए इनकर कर रहे हैं, वो भी हमारे क्या कहलाएंगे, कैपिटल एक्सपेंडिचर। होप यू ऑल आर गेटिंग इट। नाउ मूविंग अहेड, द नेक्स्ट टाइप ऑफ एक्सपेंडिचर इज रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। तो इन रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, द रेवेन्यू एक्सपेंडिचर रेफर्स टू द एक्सपेंसेस इनकर्ड फॉर द डे टू डे ऑपरेशंस ऑफ द बिजनेस। ठीक है, वो एक्सपेंसेस जो हम डे टू डे ऑपरेशन को करने के लिए अपने बिजनेस में इनकर करते हैं। तो बेसिकली द बेनिफिट ऑफ दीज एक्सपेंसेस आर लिमिटेड टू द ईयर इन विच इट इज इनकर्ड। तो जैसे कि एक एग्जांपल लेते हैं, जैसे रेंट है, रेंट पे करा, रेंट जैसे पे करा उसी साल में, दैट इन दैट ईयर ओनली वी गेट द बेनिफिट ऑफ दैट रेंट। बेसिकली हमें उधर अपना बिजनेस चलाने का मौका मिल गया, ठीक है ना, तो वो जो बेनिफिट था वो उसी साल खत्म हो गया उस एक्सपेंस का। ठीक है, तो अब नाउ वी विल टॉक अबाउट द वेरियस एक्सपेंसेस दैट आर टर्म्ड एज रेवेन्यू एक्सपेंसेस। द एक्सपेंसेस इनकर्ड इन डे टू डे रनिंग ऑफ द बिजनेस लाइक वेजेस, सैलरीज, रेंट, ठीक है, ये सारी चीजें आ जाएगी। द नेक्स्ट इज एनी एक्सपेंडिचर इनकर्ड फॉर बाइंग गुड्स फॉर रीसेल। ठीक है ना, तो जो परचेजेस एक्सपेंसेस होते हैं हमारे, परचेज ऑफ रॉ मटेरियल, ये भी हमारा क्या है, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर हो जाएगा। ठीक है, द नेक्स्ट थिंग इज एनी एक्सपेंडिचर इन कनेक्शन विद द मेंटेनेंस ऑफ अकाउंट, ओसो मेंटेनेंस ऑफ एनी एसेट्स। तो मेंटेनेंस वर्ड का ध्यान, यहाँ एक्सटेंशन नहीं है, तो एक्सटेंशन ऑफ एसेट क्या होता है, वो हमारा कैपिटल नेचर का एक्सपेंडिचर हो जाता है। लेकिन जब हम मेंटेनेंस की बात, बेसिकली रिपेयरिंग की आ जाती है जब बात, जब हम नॉर्मल एसेट रिपेयर करने के लिए एक्सपेंस कर रहे हैं, तो उससे क्या हो रहा है, उसकी एसेट की अर्निंग कैपेसिटी इंक्रीज नहीं हो रही। अर्निंग कैपेसिटी इंक्रीज हो रही है तो वो कैपिटल एक्सपेंडिचर में आ जाएगा, लेकिन एसेट पे अगर हम एक्सपेंडिचर कर रहे हैं और उससे उसकी अर्निंग कैपेसिटी इंक्रीज नहीं हो रही है, तो उसको हम रेवेन्यू एक्सपेंडिचर बोलेंगे। ओके, द नेक्स्ट थिंग इज द डेप्रिशिएशन ऑफ द फिक्स्ड एसेट। तो डेप्रिशिएशन भी क्या होता है, वो पोर्शन होता है उसके कॉस्ट का जो हमने उस साल यूटिलाइज कर लिया, दैट इज व्हाई इट इज टर्म्ड एज रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। द नेक्स्ट एंड लास्ट थिंग इज इंटरेस्ट ऑन लोन। जो भी लोन हमने बिजनेस को रन करने के लिए लिया है और उस पर जो हम इंटरेस्ट हर साल पे कर रहे हैं, वो क्या हो जाएगा, वो भी हमारा रेवेन्यू एक्सपेंडिचर होगा। नाउ वी विल टॉक अबाउट अ वेरी स्पेशल टाइप ऑफ एक्सपेंडिचर दैट इज डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। तो बेसिकली नाम में ही समझ आ रहा है कि रेवेन्यू लगा हुआ है, तो ये रेवेन्यू एक्सपेंडिचर तो है, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर तो हमने पढ़ लिया, फिर एक और तरीक, तो ये डेफर्ड क्यों बोलते हैं। बेसिकली क्या होता है, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर को अभी हमने पढ़ा कि जिसका बेनिफिट हमें उसी साल में जिसमें हमने उसको इनकर करा है उसी में हमें उसका बेनिफिट मिल जाता है, लेकिन रेवेन्यू एक्सपेंडिचर कुछ स्पेशल टाइप के, डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर कुछ स्पेशल टाइप के रेवेन्यू एक्सपेंडिचर होते हैं जिनका बेनिफिट ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम मिलता है, माने उसी साल में हमें उसका बेनिफिट नहीं मिलता, खाली उसी साल में नहीं मिलता, उसके अलावा भी बाकी सालों में उसका बेनिफिट हमें मिलता है। तो इट रेफर्स टू दोज रेवेन्यू एक्सपेंडिचर दैट आर इनकर्ड इन द प्रेजेंट पीरियड बट आर रिकॉग्नाइज्ड एज एन एक्सपेंस ओवर अ मल्टीपल फ्यूचर अकाउंटिंग। ठीक है, तो अभी हमने इनकर करा लेकिन उसका बेसिकली बेनिफिट हमें मल्टीपल फ्यूचर अकाउंटिंग पीरियड में मिलेगा। ठीक है, तो दीज एक्सपेंसेस आर रिटर्न ऑफ, इनको हम क्या करते हैं, इनको हम रिटर्न राइट ऑफ करते हैं ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम फॉर विच दीज एक्सपेंसेस आर, दिस आर एक्सपेंसेस प्रोवाइड द बेनिफिट टू द बिजनेस। ओके, तो सम एग्जांपल्स आर द एडवर्टीजमेंट एक्सपेंसेस, साइंटिफिक एक्सपेंडिचर भी इसका एक एग्जांपल हो जाएगा। ठीक है, तो जैसे कि एडवर्टीजमेंट, एक एड बनाया कंपनी ने, वो एड वो कई साल तक यूज कर सकते हैं, सेम है, ठीक है ना, तो वो जितने सालों तक यूज होगा उतने सालों तक उसका बेनिफिट मिल रहा होगा, तो उसको उतने ही सालों में उसके कॉस्ट को राइट ऑफ करेंगे धीरे धीरे। ठीक है, दैट इज व्हाई दीज आर नोन एज डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। बेसिकली नेचर क्या होता है, रेवेन्यू नेचर ही है, लेकिन ये क्या है, इनका बेनिफिट क्या है, ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम मिलता है, दैट इज व्हाई दीज आर नॉट द एक्चुअल रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, दैट इज व्हाई देयर न्यू टर्म इज गिवन टू दोज एक्सपेंडिचर इज डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर।
Okay, hope you all are getting it. Now moving ahead to the receipts portion. The first kind of receipts is capital receipts. So what are the capital receipts? The capital receipts refer to the funds that are received from non-operating activities or sources. Un sources ya un activities se jab hame revenue ho raha hai, receipt aa rahi hai, jab jo non-operating hai, hamare main business se related nahi hai. So these includes the receipts we will get from raising additional capital, selling of assets or borrowing funds for capital purposes. तो अगर समझो हमारे कोई पुराना एसेट रखा उसको बेच देते हैं, उसको बेचने से जो पैसा मिल रहा है वो हमारा क्या है, कैपिटल रिसीट है. क्योंकि ये बेसिकली हमें एसेट बेचना हमारी ऑपरेटिंग एक्टिविटी तो नहीं है ना, इट इज अ नॉन ऑपरेटिंग एक्टिविटी. तो नॉन ऑपरेटिंग एक्टिविटी से जो पैसा हमें मिला वो हमारा कैपिटल रिसीट हो जाएगा. ओके, नाउ मूविंग अहेड टू द रेवेन्यू रिसीट्स. तो व्हाट आर द रेवेन्यू रिसीट्स? रेवेन्यू रिसीट्स रेफर टू द फंड्स दैट आर जनरेटेड from the primary or the operating activity of the business. उस business activity से जो हमारी business की main activity है, उससे जब भी revenue होता है उसको हम revenue receipts बोलते हैं, ठीक है? तो these receipts are typically related to the sale of goods or services. जो भी goods or services हमारा business जिसमें जिसका business हम कर रहे हैं, जैसे कि अगर toy sell करने का है, तो toy sell करने से जो भी रिसीट हमें मिली है वो हमारी रेवेन्यू रिसीट हो जाएगी. ठीक है, क्लियर है? होप यू ऑल आर गेटिंग इट. नाउ एट लास्ट वी विल सी द डिफरेंस बिटवीन द कैपिटल एंड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर. तो व्हाट इज द मेन डिफरेंस बिटवीन दीज टू, कैपिटल एंड रेवेन्यू? द फर्स्ट इज द कैपिटल एक्सपेंडिचर आर इनकर्ड फॉर द एक्विजिशन ऑफ फिक्स्ड एसेट. Acquisition of fixed asset, but the revenue expenditure are incurred for running the business, basically for the day-to-day operations of the business. ठीक है, तो day-to-day operations के लिए जो expenses होते हैं उनको हम revenue expenditure, लेकिन जो acquisition of fixed asset के लिए expenditure होते हैं उनको capital expenditure. The next thing is capital expenditure are incurred to increase the value of fixed asset. Fixed asset की value, जैसे मैंने बात करी थी extension वाली बात, ठीक है ना? तो जो एक्सटेंशन हो जाता है हमारा एसेट्स का, ठीक है, लेकिन जब मेंटेन करने के लिए बात होती है तो हम फिक्स्ड एसेट को मेंटेन करने के लिए जो एक्सपेंसेस करते हैं वो रेवेन्यू. तो इसकी वजह से क्या होता है, दीज एक्सपेंसेस डोंट इंक्रीज द वैल्यू ऑफ फिक्स्ड एसेट. हमारे फिक्स्ड एसेट की वैल्यू इंक्रीज नहीं होती इन एक्सपेंसेस को करने से. द कैपिटल एक्सपेंडिचर आर इनकर्ड टू इंक्रीज द अर्निंग कैपेसिटी ऑफ द बिजनेस. कैपिटल एक्सपेंडिचर करने से हमारी बिजनेस की अर्निंग कैपेसिटी बढ़ेगी, लेकिन रेवेन्यू एक्सपेंसेस करने से हमारी जो अर्निंग कैपेसिटी है वो मेंटेन रहेगी. जैसे नॉर्मली रेंट सैलरीज ये हम क्यों पे करते हैं, ताकि हम जो अर्निंग कर रहे हैं वो कर सके, ठीक है ना, दैट सो दैट वी कैन मेंटेन आर अर्निंग कैपेसिटी. ओके, द नेक्स्ट थिंग इज द कैपिटल एक्सपेंडिचर आर ऑफ नॉन रिकरिंग नेचर. नॉन रिकरिंग नेचर बेसिकली हम जनरली बार बार नहीं करते. माने हमने लैंड खरीदा है, वहां फैक्ट्री बना ली, तो बार बार लैंड खरीदने की जरूरत नहीं है. एक बार लैंड बना लिया, फैक्ट्री सेटअप कर ली, ठीक है ना, तो ये क्या होता है, नॉन रिकरिंग नेचर के होते हैं. लेकिन जो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर होते हैं रिकरिंग नेचर के होते हैं. जैसे रेंट होता है, रेंट हर महीने पे करना होता है, सैलरीज भी हर महीने पे करनी होती है, तो ये रिपीटेटिवली हमें करने पड़ते हैं, ठीक है. नाउ coming to the capital expenditure, the benefit of the capital expenditure extend over a period of time. ये हम discuss वैसे भी कर चुके हैं. And the benefit of revenue expenditure is limited to 1 year. But here is a catch about the deferred revenue. The benefit of deferred revenue expenditure is not limited to 1 year, but it extend over a period of time. ठीक है, अब बात करते हैं कैपिटल एक्सपेंडिचर की. कैपिटल एक्सपेंडिचर को हम कहाँ शो करते हैं? कैपिटल एक्सपेंडिचर आर शोन इन द बैलेंस शीट, वेयर एज द रेवेन्यू एक्सपेंडिचर आर शोन इन आइदर इन द ट्रेडिंग अकाउंट और इन द पीएनएल अकाउंट. ओके, होप यू ऑल आर गेटिंग इट. आपको डिफरेंस समझ आया हो कैपिटल और रेवेन्यू एक्सपेंडिचर का, ठीक है? तो थैंक यू, दैट्स ऑल फॉर द टुडेज वीडियो. If you like this video, please like, and if you have any suggestion, please comment, and if you want your friends to get
more information about the capital and revenue transaction, do share the video. Thank you everyone. Happy learning.